सूखी खांसी जाने का नाम ही नहीं ले रही है। दिन भर परेशान करती है, रात को भी परेशान करती चली जा रही है। तो ऐसी स्थिति में आयुर्वेद का एक योग अपनाइए, जो कि और दूसरी दवाओं से बहुत ज्यादा फास्ट काम करता है। आपको करना क्या है, एक चुटकी तो सेंधा नमक लेना है और उसमें एक चम्मच शहद मिक्स कर देना है। क्या होता है, जब शहद को नमक में मिक्स कर दिया जाता है तो ये डीप जाकर के काम करता है। अब इसको मिक्स करने के बाद थोड़ा सुबह चाटिए, थोड़ा दिन में, थोड़ा शाम में चाटिए, तो आप देखेंगे अगले 24 घंटे के भीतर ही आपको सूखी खांसी में 50% तक आराम मिल जाता है। और 3 से 5 दिन अगर आपने इस योग को कर लिया तो आपकी जो सूखी खांसी है वो छूमंतर हो जाती है। तो इस जानकारी को आप अपने लोगों के बीच में जरूर शेयर करें।